नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम लोग जानने वाले हैं आस्थाकाइन डीएक्स सिरप के बारे में। इस सिरप का कंपोजिशन क्या है, इसका यूजेस क्या है, इसका सिमिलर ब्रांड्स क्या है, इसका डोजेस क्या है और इसका साइड इफ़ेक्ट्स क्या है और इसका कंपनी नेम क्या है और इसका प्राइस क्या है। चलिए बिना कुछ देरी के हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, ताकि इस चैनल पे जो भी मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और इसी तरह मेडिसिन से जानकारी आपको मिलती रहे। चलिए सबसे पहले जानते हैं इसका कंपोजिशन क्या है। सबसे पहला कंपोजिशन डेक्सोमेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड 15 मिलीग्राम। उसके बाद जो सेकंड केमिकल पाया जाता है इस सिरप में क्लोरफेनिरामाइड मिलेट 2 मिलीग्राम। उसके बाद थर्ड जो केमिकल पाया जाता है इस सिरप में फेनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड और 5 मिलीग्राम। ये सिरप में ये तीनों साल्ट ये सिरप में पाया जाता है। और देखिए दोस्तों, ये आपको बहुत सारे शुगर पेशेंट रहते हैं तो उसको शुगर फ्री ही सिरप चाहिए, ये आपको शुगर फ्री बेसिस में सिरप अवेलेबल हो जाती है। उसके बाद जानते हैं इसका यूजेस क्या है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपका जो यूजेस है कफ एंड कोल्ड, ड्राई कफ और वेट कफ, यानी सूखी खांसी और गीली खांसी में भी ये सिरप को ले सकते हैं। एलर्जी कफ हो गया उसमें भी ये सिरप को दिया जाता है। उसके बाद जानते हैं इसका सिमिलर ब्रांड्स क्या है, कौन कौन सा। अगर ये सिरप ही नहीं मिलता है तो आपको कोई भी कंपनी का ये कंपोजिशन का सिरप मिल रहा है तो आप उसको लेके इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले जानते हैं इसका सिमिलर ब्रांड्स में स्कोरिल डी प्लस हो गया, कोरेक्स डीएक्स हो गया, एक्सपेट डी हो गया और जेडेक्स प्लस हो गया, या न्यू ग्रिलिंटर डीएक्स सिरप हो गया। इनमें से किसी को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कंपोजिशन सेम होना चाहिए। उसके बाद जानते हैं इसका डोजेस क्या है। देखिए दोस्तों, डॉक्टर पेशेंट का सिम्टम्स क्या है और उसका खांसी कैसा है उसके हिसाब से डॉक्टर अपने हिसाब से डोज देते हैं। देखिए दोस्तों, अगर 5 से 8 साल का बच्चा है तो उसको 2.5 ml बीडी यानी दिन भर में 2 बार दिया जाता है। और 8 से 12 साल तक का है तो उसको 4 से 5 ml बीडी यानी दिन भर में 2 बार दिया जाता है। और 12 से 18 साल का है तो 5 से 7 ml बीडी यानी दिन भर में 2 बार दिया जाता है। और 18 से 55 से ऊपर वाले हैं तो उसको 10 ml बीडी यानी दिन भर में 2 बार दिया जाता है। अगर ज़्यादा खांसी है तो डॉक्टर द्वारा टीडीएस भी चलाया जाता है यानी दिन भर में 3 बार। और इससे भी अगर खांसी ठीक नहीं होता है तो डॉक्टर द्वारा कुछ एंटीबायोटिक मेडिसिन चलाते हैं, जैसे कि एजिथ्रोमाइसिन 500 हो गया, या एमोक्सिसिलिन पोटेशियम क्लवोनेट जो आपको कलेवम नाम से मिल जाता है। और साथ में मोन्टेना एल भी मेडिसिन चलाया जाता है जो कि लिवोसिट्रिजिन मोन्टेलुकाट होता है। ये सब मेडिसिन दे के खांसी को ठीक किया जाता है। उसके बाद जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। देखिए दोस्तों, ये सिरप का तो ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया, लेकिन कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखा गया, जैसे जी मचलाना, उल्टी जैसा, चक्कर जैसा आना और आपको हल्का सा नींद भी आ सकता है। तो ये सिरप को लेने के बाद आपको कार ड्राइव नहीं करना है और ऊँचे स्थानों पर नहीं जाना, ये कुछ सावधानियाँ आपको रखनी पड़ती है। उसके बाद जानते हैं इसको कौन सा कंपनी द्वारा बनाई जाती है। देखिए दोस्तों, ये लाइफ मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई जाती है। उसके बाद जानते हैं इसका प्राइस क्या है। देखिए दोस्तों, इसका 110 रुपये में आपको मार्केट पे अवेलेबल हो जाती है। देखिए दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं, ताकि इसी तरह मेडिसिन की जानकारी आपको मिलती रहे। और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।